कुछ नहीं कहती। ये हम दोनों बिल्लियों की, तीनों बिल्लियों की दोस्ती करवा रहे हैं। वो वाइट और ये ब्लैक न्यू लेके आए थे, और ये हमारी पुरानी है जो छोटा सा बच्चा पाला हुआ था। अब ये स्केयर्ड है, तो ओए पता नहीं क्यों इतना डर रहा है ये। इधर आ, इधर आ, कुछ नहीं कहते हो, इधर आ। तुम्हारे हाथ डाल दिया हैं ना, डाल, कुछ नहीं कहते, कुछ नहीं कहते ना, क्यों डाल रही हैं? हनो इधर आ, चल, नहीं जानते उन्हें को, नहीं जानते, नहीं जानते उन्हें को। ये देखो जी, मैडम डरी जा रही है।